दोस्तों, भले ही ईगल को पक्षियों का राजा कहा जाता है, लेकिन दुनिया में एक ऐसा भी पक्षी है जो बड़े ही आसानी से ईगल को हरा सकता है। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ हेरन्स का। ईगल के हंटिंग स्किल्स के बारे में तो हम सभी जानते हैं, जो अपने से कई गुना भारी जानवर को साथ में लेकर हवा में उड़ सकता है। लेकिन हेरन्स के भी हंटिंग स्किल्स काफी कमाल की होती है। ये अपनी लंबी और शार्प चोंच से किसी भी चीज के एक ही वार में जान निकाल सकता है। आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि किस तरह हेरन्स अफ्रीकन फिश ईगल को भगा रही है। वैसे और कौन कौन से पक्षी है जो ईगल को हरा सकते हैं, आप कमेंट करके जरूर बताएं।